نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يوم نقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب ادخلوها بسلام ذلك يوم الخلود لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد وكم أهلكنا قبلهم من قرن هم أشد منهم بطشا فنقبوا في البلاد هل من محيص إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد ولقد خلقنا السماوات والأرض وما بينهما في ستة أيام وما مسنا من لغوب فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل الغروب ومن الليل فسبحه وأدبار السجود واستمع يوم ينادي المنادي من مكان قريب يوم يسمعون الصيحة بالحق ذلك يوم الخروج إنا نحن نحيي ونميت وإلينا المصير يوم تشقق الأرض عنهم صراعا ذلك حشر علينا يسير نحن أعلم بما يقولون وما أنت عليهم بجبار فذكر بالقرآن من يخاف وعيد وقال تبارك وتعالى أيضا يا أيها الذين آمنوا أوفوا بالعقود أحلت لكم بهيمة الأنعام إلا ما يتلى عليكم غير محل الصيد وأنتم حرم إن الله يحكم ما يريد بزرگان محترم ملت اسلامیہ کے نوجوانوں اور پردہ نشین خواتین اسلام اللہ رب الجلال ہم سب کا تنہا خالق تنہا مالک اور ہم سبھی کا تنہا معبود برحق ہر قسم کی تعریف و توصیف ہر طرح کی حمد و ثنا اور میری اور آپ سبھی حضرات اور خواتین کی ہر ایک چھوٹی بڑی عبادت ہماری اور آپ کی ہر ایک ریاضت اور بندگی کا اکیلا اور تنہا مستحق رب ہے معبود برحق ہے جس کی بندگی میری اور آپ کی زندگی کا مقصد ہے اور جس کی بندگی بھی زندگی کا گزرنا ہمارا اور آپ کا سب سے بڑا کمال سب سے بڑا کارنامہ اور دنیا اور آخرت دونوں ہی جگہ کامیابی اور کامرانی کی ضمانت ہے درود و سلام ہو نبی آخر الزمان پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی پر جن کو اللہ تبارک و تعالی نے نبوت کی سلسلے کی آخری کڑی بنا کر بھیجا جو ہم اور آپ تک اس انسانیت تک اللہ تبارک و تعالی کا وہ پیغام لے کر آئے ہیں جو پیغام ہماری اور آپ کی دنیا کو بھی سوارتا ہے اور ہم اور آپ کو ایک بہتر انسان بناتا ہے اور سب سے بڑھ کر اللہ تبارک و تعالیٰ کی بندگی کا طریقہ سکھاتا بتلاتا اور اللہ کا بندہ بناتا ہے اور آخرت میں ہماری اور آپ کی کامیابی اور کامرانی کی ضمانت بن جاتا ہے حاضرین گرامی قدر خطبہ مسنونہ کے بعد سورہ مائدہ کی پہلی آیت میں نے آپ کے سامنے پڑھی اس آیت کا آغاز اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایمان والوں سے خطاب سے کیا ہے یا ایوہ الذین آمنوا ایمان والو
औफू बिल उकूद, ये हुक्म दिया। फिर उसके बाद कि जो अहदो पैमान करते हो, जो इकरार लेते हो, उस अहदो इकरार को पूरा करो। जबान अगर देते हो किसी मामले में, अपनी जबान की लाज रखो। वादा अगर करते हो तो फिर वादा निभाओ आखिरी हद तक जाए। अगर मामला करते हुए कुछ चीजों पे मामले को तय करते हो कुछ शराइत पर, तो फिर इन शराइत की पूरी पूरी पाबंदी करो। लोगों के साथ जो भी तुम्हारा मुआहदा होता है, जो वादा होता है, जो जबान दी जाती है, इसे पूरा किया करो। हाज़िरीन गिरामी, कदर आज हमारी और आपकी जिंदगी में इस हुक्म की बहुत ज्यादा जरूरत है। और इसी हवाले से आज बड़ी कुछ बुनियादी बातें आपके सामने मुझे रखनी। देखिए, हम इंसान ऐसी मखलूक हैं जो एक दूसरे से मिलकर मुकम्मल होते हैं। इंसान इंसान का मोहताज है, इंसान को इंसान की जरूरत है। और हमारे और आपके जो मुआमलात हैं, हम सब खुद गर्ज हैं, सबको अपना मफाद अजीज है, सब चाहते हैं कि उनका फायदा हो और वो नुकसान से बच जाएं। जाहिर बात है, ऐसे समाज में जहां हर आदमी को अपना मफाद अजीज हो और हर आदमी सिर्फ अपने मफाद के लिए जिए, तो फिर वो समाज समाज नहीं बनता, फिर वो जंगल बन जाता है। समाज फिर समाज नहीं बनता, जंगल राज बन जाता है। इसीलिए किसी भी महजब समाज में इंसानों के आपसी मुआमलात के कुछ उसूल होते हैं, कुछ जाबिते होते हैं, कुछ कवानीन होते हैं कि एक आदमी इन कवानीन की पाबंदी करे तो इसमें दो चीजों का फायदा होता है। एक तो ये कि अपने हुकूक की भी हिफाजत कर लेता है, अपना फायदा भी, अपने नुकसान से बचना भी, अपना मफाद भी आदमी पूरा कर लेता है। लेकिन कुछ इस तरह अपना फायदा देखता है कि सामने वाले का नाहक नुकसान ना होने पाए। यहां मामला दो तरफा फवाइद की बुनियाद पर तय हो, दोनों के मफादात का ख्याल हो, इन उसूलों पे मामला तय हो। किसी भी महजब समाज में, किसी भी सोसाइटी में ऐसे उसूल होते हैं। और आप ये बात याद रखिए कि इंसानी समाज के जो मामलात होते हैं, ऐसे ही उसूलों पे असल में चला करते हैं। इस्लामी शरीयत जो अल्लाह तबारक व तआला का एक ऐसा दीन है जो सिर्फ बंदे और रब के दरमियान के मामलात ही को दुरुस्त करने की तालीम नहीं देता। इस्लाम हम और आपको ये सिखाता है कि हमें अपने रब के साथ अपने मामलात जितने सही रखने हैं, उसी कदर हमारे आपसी मामलात, हमारा किसी के साथ भी मामला हो, उनके साथ भी मामलात हमारे और आपके ठीक होने चाहिए। ये आयन इस्लाम है, ये आयन दीन है, ये दीनदारी है। और आदमी इसके बगैर कभी दीनदार नहीं होता, इसके बगैर अल्लाह का महबूब नहीं बनता, इसके बगैर प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का चहीता नहीं बनता। मामलात आदमी को सही रखने चाहिए। आपने सुना होगा हजरत अबू दर्दा रजी अल्लाह तआला अन्हु और हजरत सलमान फारसी, ये दोनों सहाबी, सलमान फारसी मुहाजिर सहाबी, अबू दर्दा अंसारी सहाबी। शुरू शुरू में अल्लाह के नबी ने जब मुहाजिरीन और अंसार में भाईचारा करवाया था तो इन दोनों को अल्लाह के नबी ने भाई बना दिया था। एक दिन हजरत सलमान अपने भाई, अल्लाह के नबी के बनाए हुए जो भाई हैं, उस भाई से मुलाकात के लिए घर पहुंचे तो देखा कि हजरत उम्मे दर्दा, उस वक्त तक पर्दे का हुक्म नाजिल नहीं हुआ था, तो हजरत सलमान ने देखा कि अबू दर्दा की अहलिया उम्मे दर्दा रजी अल्लाह तआला ना परागंदा हालो बाल है, न सवर नहीं, न बर नहीं, न कपड़ा ढंका, न सर के बाल संभाले हुए, उनकी हालत खराब देखी तो हजरत अबू दर्दा ने उनसे कहा, हजरत सलमान ने उनसे कहा, ऐ उम्मे दर्दा, ये क्या हाल तुमने अपना बना रखा है। हजरत उम्मे दर्दा ने कहा कि सलमान, मैं अगर बनने सवरने का एहतमाम करूं तो अबू दर्दा के लिए ना करूंगी। अबू दर्दा को मेरी जरूरत ही नहीं, उनको मेरी जरूरत ही महसूस ही नहीं होती, वो मुझसे करीब ही नहीं होते, तो फिर बनने सवरने का एहतमाम किसके लिए करूं। इसीलिए मेरी ये हालत देख रहे हैं। सलमान ने सुन लिया, रुके, घर पे रुके। थोड़ी ही देर में हजरत अबू दर्दा जो कहीं बाहर थे घर आए, देखा भाई आए हुए हैं, बहुत मुतासर, बहुत खुश हुए। खुश होने के बाद कहा, चलो तुम्हारे खाने का इंतजाम करता हूँ। जानवर ज़बह किया, गोश्त बनवाया, सब कुछ किया। हजरत सलमान को कहा, तुम खाना खाओ। सलमान फारसी ने कहा कि नहीं, तुम्हें भी मेरे साथ खाना पड़ेगा, मैं मेहमान हूं तो तुम मेजबान हो तो साथ में मेरा खाना पड़ेगा। हजरत अबू दर्दा ने कहा, नहीं, इस वक्त मैं रोजा हूं, नफिल रोजे की बात थी, नफिल रोजे की बात थी, मैं रोजे से हूं। हजरत सलमान ने कहा कि नहीं, जब तक तुम रोजा नहीं छोड़ के मेरे साथ खाओगे, मैं खाना नहीं खाऊंगा।
छोड़ दिया हजरत अबू दर्दा ने। अल्लाह के नबी ने बात कही, अल मुततव्वु अमीरु नफ्स, नफिल काम करने वाला अपने मामलात का मालिक है, चाहे तो पूरा कर सकता है चाहे तो छोड़ सकता है। हजरत सलमान ने छोड़ दिया, हजरत अबू दर्दा ने अपना रोजा छोड़ दिया, खाने में शामिल हो गए। शाम हुई, हजरत सलमान को बिस्तर लगाया, लेट गए, अबू दर्दा को देखा तो सलमान ने देखा कि वो नमाज पढ़ने के लिए खड़े हो रहे। कहा क्या मसला? कहा मैं इबादत करूंगा। सलमान ने कहा सो जाओ, अभी सो जाओ, सुला दिया। थोड़ी देर बाद अबू दर्दा दोबारा उठना चाह रहे हैं, तकरीबन आधी रात के करीब। हजरत सलमान ने कहा नहीं सो जाओ दोबारा। फिर जब रात का आखिरी हिस्सा आया, हजरत सलमान खुद उठे, हजरत अबू दर्दा को उठाया, कहा चलो अब नमाज पढ़ेंगे। तहज्जुद पढ़ी और यूं करके यूं समझिए, दिन में खाना रोजा छुड़वाया, रात में नमाज ज्यादा पढ़ने नहीं दी। सुबह हुई तो हजरत सलमान ने अबू दर्दा से कहा, देखिए इस बात को समझिए। सलमान ने हजरत अबू दर्दा से कहा, इन्ना लिज़ौजिका अलैका हक। अबू दर्दा तुम्हारी अपनी बीवी का तुम पर हक है, उसका भी ख्याल रखो। तुम्हारी आईनिका अलैका हक, तुम्हारी आंखों का भी हक है कि उनको आराम मिले, उसका भी ख्याल रखो। वली ज़ौरिका अलैका हक, तुम्हारे मेहमान का भी तुम पर हक है, इसका ख्याल रखो। फआती कुल्लदी हक्किन हक, हर हकदार को उसका हक दो, इसका ख्याल रखो। सुभान अल्लाह, हजरत अबू दर्दा सुबह दिन हुआ, सलमान तो चले गए नसीहत करने के बाद। हजरत अबू दर्दा अल्लाह के नबी की मजलिस में हाजिर हुए तो सारा माजरा सुनाया कि अल्लाह के नबी एक तो मेरा रोजा छुड़वा दिया, दूसरी नमाज मुकम्मल पढ़ने नहीं दी, और तीसरे ये कि मुझे नसीहत बीवी की कि बीवी का भी मैं ख्याल रखूं। ये हजरत सलमान ने मुझसे कहा। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि सलमान ने सच कहा। इस्लामी शरीयत जिसे हम और आप कहते हैं, ये सिर्फ हमारे और रब के दरमियान के मामला ठीक हो जाए, इस पर दीन मुकम्मल नहीं होता, इससे कोई आदमी दीनदार नहीं हो जाता। सारे लोगों के साथ हमारे जो मामला हैं वो सब सही होने चाहिए, सब ठीक होने चाहिए, और वो ठीक किन उसूलों पे होने चाहिए। दुनिया कहती है अपना फायदा देखो, दुनिया भाड़ में जाए, दुनिया को बेवकूफ बनाओ तो बनाओ लेकिन अपना फायदा देखो। इस्लामी शरीयत कहती है सारी दुनिया के लोगों के साथ खैर काही का मामला रखो। आप व्यापार भी करते हैं तो अपने फायदे के साथ सामने वाले का फायदा ख्याल रखो। इस्लामी शरीयत ने मामलात की दुनिया में बड़ी तफसीलात बताई हैं। याद रखिएगा, ये मामला इंसान तो इंसान है, हमारे अतराफ व अकनाफ के जो जानवर है, बिल्ली है, कुत्ता है, दीगर जानदार है, उनके साथ मामला करने तक भी जाता है। यहां सब अगर हम और आप सही होते तभी हम अल्लाह ताला के सही बंदे, और इन्हीं मुआमलात में से ये बुनियादी तालीम है जो आज के इस खुतबे में आपके सामने मैं रख रहा हूं कि जबान अगर किसी को देते हो तो अपनी जबान की लाज रखो, वादा अगर करते हो तो वादा आखिरी हद तक निभाओ, तुम्हारी अपनी ताकत इस्तेताद जितनी है उस हद तक पूरा जोर लगा दो। कुछ भी हो जाएगा, मेरा नुकसान भी हो जाए तो मैं नुकसान बर्दाश्त कर लूंगा, लेकिन अपनी जबान को जाने नहीं दूंगा जहां तक मेरे लिए मुमकिन हो। आदमी को इस हद तक कोशिश करनी चाहिए। आज़ीन गिरामी कदर, ये बड़ा अहम मसला है हमारे और आपके समाज में, ये मसला जबान की कोई कदर कीमत नहीं। मोमिन की जबान, मुसलमान की जबान, आज मुसलमान की जबान की वैल्यू नहीं। आप एक बात बताओ, अगर मैं आपसे वादा करूं किसी भी मामले में, आप उस पर कितना भरोसा करते हैं मेरे वादे पर? आप अपने साथी से वादा करें, आपके वादे पे आपका साथी कितना भरोसा करता है? और ये वादा अगर पैसे के मामले में हो जाए, लेन देन के मामले में हो जाए, हालत और ज्यादा बुरी है, कोई किसी पे भरोसा नहीं करता। मैंने अगर आपसे कर्जा ले लिया, मांग लिया, समझिए लाख रुपया दे दो, मैं तुम्हें कल तक लौटा दूंगा, एक हफ्ते में लौटा दूंगा, आपको यकीन है कि मैं एक हफ्ते में नहीं लौटाऊंगा, इसीलिए आपके पास होंगे भी तो आप मुझे नहीं देंगे। ये हमारे समाज की सच्चाई है। ये नहीं है कि आपके पास पैसा नहीं है, पैसा, और ये भी नहीं कि आपको पैसा कर्जा देने का सवाब नहीं मालूम है, आपको सवाब भी मालूम है। ये भी नहीं कि आपका देने का इरादा नहीं, आप बुरे हैं, आपके अंदर माल का लालच है नहीं, आप बड़े अच्छे आदमी देने के लिए तैयार हैं। बस मामला ये है, लेने वाले जिस कदर आजीजी से, जिस कदर जोरदार वादे करके पैसा लेते हैं, जब वापस लौटाने का वक्त आता है तो जबान तो क्या आदमी भी मिलना मुश्किल हो जाता है।
हाजीन गिरामी कद्र, आज हमारे समाज में ये जो वादा खिलाफी का मामला है, वादा करना और उससे मुखर जाना, वादा करना उससे फिर जाना, वादा करना भूल जाना, जबान देना जबान की लाज ना रखना, ये इतनी बुरी बात, इतनी बुरी आदत हमारे समाज में आम है कि आज किसी इंसान को किसी इंसान पे भरोसा नहीं रहेगा। याद रखो अल्लाह के बंदो, ईमान का जो मामला है ना, ये ईमान खुद अल्लाह ताला के साथ अहद पैमान है। हम जो अल्लाह ताला के साथ ईमान का रिश्ता जोड़ते, प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान लाकर आपसे जो रिश्ता हम जोड़ते, ये खुद अहदो पैमान है। और याद रखना, जाती मुआमलात में वादा करके वादा खिलाफी से जो आगाज होगा ना, ये हमारे और आपके दीन और ईमान को नुकसान पहुंचाते पहुंचाते अल्लाह के साथ हमारे अहदो पैमान को कमजोर करेगा। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इत्तिबा का जो अहदो इकरार हमने किया उसे कमजोर करेगा, और यहाँ तक कि यह हमारे ईमान को घटाता जाएगा घटाता जाएगा। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसीलिए बात बयान फरमाई, सही बुखारी की और मुस्लिम, सही बुखारी मुस्लिम की रिवायत में अल्लाह के नबी ने फरमाया मुनाफिक की तीन निशानियां, अल्लाह के नबी ने फरमाया मुनाफिक की तीन निशानियां, और फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तीन में से एक निशानी गिनाते हुए कहा वइदा वअदा अखलफ, जब जबान दे तो खिलाफ वर्जी करे, जब वादा करे तो वादा खिलाफी करे, जब वादा करे तो वादे का पासो लिहाज ना रख सके, ये मुनाफिक की निशानी। और सही मुस्लिम की एक रिवायत में अल्फाज जो आए ना, उन अल्फाज को अगर हम और आप सुनेंगे, अल्लाह माफ फरमाए हम में से कितने पता नहीं मुनाफिक के दर्जे पे आ जाए। अल्लाह के नबी ने क्या कहा पता, सही मुस्लिम की रिवायत में मजीद ये अल्फाज है व इन साम व सल्ला व ज़अम अन्नहु मुस्लिम, वादा करके वादा खिलाफी करता है और दीगर जो खराबियां अपने अंदर रखता है, इन तीन निशानियों में से कोई भी निशानी है तो वो मुनाफिक है। अगरचे वो नमाज पढ़ता हो, अगरचे वो रोजा रखता हो, अगरचे वो ये दावा करता हो कि वो मुसलमान है, लेकिन अल्लाह ताला की नजर में उसका शुमार मुनाफिकीन में है, जो अमल के निफाक का शिकार, जो अमल ही निफाक में मुबतला है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा नमाजी भी होगा रोजेदार भी होगा और खुद को मुसलमान कहलाने में फखर महसूस करेगा दावा करेगा, लेकिन अगर वादा करके वादा खिलाफी करता है, बात करता है तो झूठ बोलता है, और उसके साथ साथ जब झगड़ा करता है तो बदकलामी करता है, गाली गलौज करता है, ऐसा करने वाला आदमी मुनाफिक है, यानी इसका अमल मुनाफिकों वाला अमल है। ये बात अल्लाह के नबी ने बयान फरमाई। हाजीन गिरामी कद्र, जबान की कद्र और कीमत पहचान, ये जबान मोमिन की जबान है, ये जबान मोमिन की जबान है। जमाने जाहिलियत आपने सुना, जमाने जाहिलियत को आज भी हम जाहिलियत का जमाना कहते हैं। अल्लाह के नबी के जमाने से पहले जो अरबों की हालत थी हम उनको जाहिलियत का जमाना कहते हैं, लेकिन उस जमाने जाहिलियत में भी लोगों के पास जबान के पासों लिहाज की बड़ी अहमियत थी। कोई वादा कर देता, जबान देता, जान दे देता, लेकिन अपने वादे से फिरने के लिए तैयार नहीं होता। आपको मालूम है, कभी आपने सुना है कि नहीं पता नहीं, अरबी जबान में एक शख्स है समो अल बिन आदिया कहलाता है, अल्लाह के नबी के जमाने से काफी पहले का ये आदमी, ये आदमी इसकी मिसाल दी जाती है वफादारी में, अपनी वादा अपनी जबान की पासदारी में मिसाल दी जाती है अरबी जबान में। क्यों पता है, ये एक कबीले का सरदार था और इसका अपना एक किला था जिस किले में वो रहा करता था। एक दूसरे कबीले के कुछ लोगों ने अपनी जिरह, जिरह कहते हैं लोहे का लिबास, जंगी लिबास, कुछ जिरह हैं, कुछ जंगी साजो सामान इसके पास रखा और कहा देखो इसकी हिफाजत करना, तीसरे एक कबीले के लोगों की इस पे बुरी नजर है, वो कभी भी ये माल लूट कर ले जा सकते हैं। इस समो अल ने कहा तुमने मेरे पास दिया है तो यकीन करो मैं इसकी पूरी हिफाजत करूंगा, चाहे मुझे कुछ भी करना पड़े मैं हिफाजत करूंगा। अल्लाह का करना ये हुआ, जो कबीला ताक में लगा हुआ था उस कबीले ने हमला कर दिया। अब माल बचाने की कोई सूरत नहीं थी, अपने माल के साथ वो अपने किले के अंदर बंद हो गया। जब किले में बंद हो गया उस कबीले के लोगों ने किले को घेर लिया, कोशिश की कि किसी तरह उसे बाहर निकाले, नहीं निकल सका। अल्लाह की मर्जी, अचानक हमला हुआ था, वो समो अल बिन आदिया का जो बच्चा था बेटा था वो कहीं बाहर था, अभी किले के अंदर नहीं था, जैसे घर से बाहर बच्चे होते हैं तो बाहर था, दुश्मनों ने उसे पकड़ लिया। अब देखो इम्तिहान हमारे और आपके लिए, वो जमाने जाहिलियत के लोग, हम अहले ईमान हैं अल्लाह के बंदो, हम ईमान वाले हैं, और हमारी नजर में अहदो वफा का पैमान, जबान की लाज, अपनी बात को रखने का एक मान, एक सम्मान जिसे कहते हैं, एक मुकाम जो होता है उसका क्या दर्जा होना चाहिए। उस जमाने जाहिलियत के इंसान के मामले को देखो,
उन दुश्मनों ने कहा दो ही रास्ते, तुम अगर वो हमारा सामान वापस करोगे तुम्हारे बच्चे को वो छोड़ देंगे, और अगर सामान वापस हमें नहीं दिया हमारा मतलूब तो मैं तुम्हारे बच्चों को या हम तुम्हारे बच्चे का कत्ल कर देंगे। तारीख में ये बात लिखी है। उसने कहा बच्चे की जान जाए तो जाए लेकिन मेरी जबान नहीं जा सकती, मैंने किसी को जबान दी। और मुर्रखीन ने लिखा है दुश्मनों ने उस बच्चे को वही काट दिया लेकिन उसने न दरवाजा खोला न अपनी जबान से फिरा, अपना साजो सामान जो दूसरे का जो महफूज रखा था वही सामान उठाकर उसको दे दिया। सुभान अल्लाह मेरे भाइयों, वो जमाने जाहिलियत है और जमाने जाहिलियत के समझदार लोगों के पास जबान की इतनी लाज है। यकीन करो अल्लाह के बंदो, इस जबान पर और जबान की दुरुस्तगी पर बड़े अल्लाह तबारक व तआला ने खैर रखा है और दुनिया के मामलात रखे हैं। आज अगर जबान की लाज रहे ना, हम सब तमाम लोग मान ले, हमें से 5 लोग मालदार, 25 लोग मुतवस्सित दर्जे के और 25 लोग मान लीजिए गरीब हैं। अल्लाह ताला ने इस्लामी तालीमात ऐसी रखी, ये 5 लोगों का माल कर्ज के तौर पर घूम कर सारे लोगों का फायदा करके फिर असल आदमी के पास लौट कर आ सकता है, लेकिन कब? जब समाज में एतमाद बरकरार रहे कि मेरा पैसा कहीं नहीं जाएगा, लेने वाला अपनी जबान की लाज रखेगा। आज ये सूरत हाल है, लोग अपनी जबान की लाज नहीं रखते, पैसे वाले अपना पैसा रख कर भी अपना पैसा निकालना नहीं चाहते। नतीजा क्या है? हर आदमी परेशान है, कोई कर्जा नहीं देता और लोग हमसे सवाल पूछते हैं बड़ी मजबूरी है, कोई हमें कर्जा नहीं देता, क्या ऐसी मजबूरी में भी बैंक से सूदी लोन लेना जायज नहीं है क्या? अल्लाह के बंदो, बैंक के सूदी लोन की तरफ जाने का मसला नहीं, अपने मुआमलात अपनी जबान इतनी अच्छी रखो कि तुम्हारी जबान पे भरोसा करके लोग आपस में मुआमला करने वाले बन जाएं, तो यकीन मानो तुम्हारे पास मौजूद माल ही सारे समाज की जरूरतों को पूरा करने के लिए काफी हो जाएगा। जो करना है वो नहीं करते और शरीयत के हराम करदा चीजों को हलाल करने के दरवाजे खोलना चाहते, यही असल में हमारी और आपकी खराबियों में से बुनियादी खराबी, अपनी जबान की कदर कीमत पहचानो। अल्लाह के बंदो याद रखो, एक आदमी अगर जबान की लाज नहीं रखता सबसे पहले तो अपना नुकसान करता है। एक बार आपने अगर जबान की लाज नहीं रखी, अगली बार किसी मामले में मैं आप पे भरोसा नहीं करूंगा। और जब आदमी भरोसा गवाता है, बिजनेसमैन की हैसियत से भी नुकसान है, समाज के जिम्मेदार की हैसियत से भी नुकसान उठाता है और खानदान कबीले के जिम्मेदार फर्द की हैसियत से भी कोई भरोसा नहीं करता, मर्द हो कि औरत ही, आप अगर जबान देते हैं तो फिर अपनी जबान की लाज रखना सीखें। आप अपना नुकसान सबसे पहले करते हैं और फिर ऐसे ही एक एक करके लोग अपनी जबान की कदर की मत को भूलते जाएंगे, पूरा समाज गैर मोतबर होकर रह जाएगा, कोई भरोसे के काबिल नहीं रहेगा, कोई किसी किसी की जबान का एतबार नहीं करेगा। वादे तो होंगे लेकिन निभाने के लिए नहीं, वक्ती तौर पर आदमी को मुतमईन करने के लिए होंगे। याद रखना कुरान मजीद में अल्लाह ताला ने ईमान वालों का एक वस्फ एक सिफत ये बताई है, वल मुफून बिअहदिहिम इदा अहदु, ईमान वाले वो होते जब भी मुआहदा करते तो उसे पूरा करते, जब कोई इकरार लेते हैं तो उसे निभा, जब वो कोई जबान देते हैं तो उसका लाज के लाज रखते हैं और उसकी पाबंदी करते हैं। इस्लामी शरीयत ने हम और आपको बताया, हाजरीन गिरामी कद्र, और अगर हम और आप वादा खिलाफी करते हैं, एक तरफ तो ये मुनाफिकों की अलामत, दूसरी तरफ हम और आप समाजी एतबार से बहुत सारे नुकसानात का सामना करते हैं, और तीसरी तरफ एक और नुकसान भी है जिसकी तरफ कुरान में अल्लाह ताला ने हम और आपकी तवज्जो फेरी। अल्लाह ताला ने फरमाया फबिमा नक़्दिहिम मीथाक़हुम लअन्नाहुम वजअलना क़ुलूबहुम क़ासिया युहर्रिफूनल कलिमा अन मवादिअही वनसू हज़्ज़ मिम्मा ज़ुक्किरू बिही। अल्लाह ने यहूद की मिसाल देते हुए कहा, ये यहूद खिलाफ यहूदी वादा खिलाफी करने में मारूफ थे, अल्लाह से हमेशा अहदो पैमान करते, हजरत मूसा के हाथ पे इकरार करते लेकिन जब वक्त आता तो हमेशा मुकर जाते। अल्लाह ने ऐसे वादा खिलाफी करने वाले, मुकर जाने वाले, अपनी जबान की लाज न रखने वाले, वादा वफा न करने वालों को सजा क्या दी? अल्लाह ने फरमाया लअन्नाहुम, हमारी लानते ऐसे लोगों पर बरसती है। सुभानअल्लाह, अल्लाह की लानत बरसती उस आदमी पे जो जबान दे तो देता है लेकिन जबान की लाज नहीं रखता। दूसरी बात कही वजअलना कुलूबहुम कासिया, ऐसे लोगों के दिलों को अल्लाह ताला सख्त कर देता है। ये दोनों कितनी बड़ी सजा है आपको मालूम है? लानत का मतलब होता है अल्लाह ताला की रहमत से दूर कर देना। एक जबान की खिलाफ वर्जी करके, एक जबान वादा करके वफा न करना, अल्लाह ताला की तरफ से जो रहमतें मेरी और आपकी जिंदगी में उतरती उसके दरवाजे को बंद कर लेना।
हमारे और आपके जो दिल हैं, ये दिल जितने नर्म होते हैं ना, ये दिल जितने नर्म होते हैं उसी कदर आदमी के जन्नत में दाखिल होने के रास्ते हमवार होते हैं। अल्लाह के नबी ने हदीस में फरमाया था कि जन्नत में ईमान वालों की एक ऐसी जमात भी जन्नत में दाखिल की जाएगी जिनके दिल परिंदों के दिल की तरह होंगे। शारहीन में से बाज ने कहा ये नर्म दिल लोग होंगे, जिनके दिल नर्म होते हैं ना, ये लोग महज अपनी नर्म दिली के जरिए वो काम कर ले जाएंगे, अल्लाह ताला उसकी बरकत से उनको जन्नत में दाखिल करेगा। अब आप देखो, जबान अगर आपने दी और उसका लिहाज नहीं रखा और अल्लाह तबारक व तआला ने हमारे और आपके दिल को सख्त कर दिया, हम कितने बड़े बदकिस्मत हैं, कितनी सख्त सजा अल्लाह ताला की तरफ से भुगत रहे हैं। और उसके नतीजे में क्या हुआ पता है? अल्लाह ने कहा युहर्रिफूनल कलिम अम मवादी। अब जब अल्लाह की तरफ से लानत बरसती, अल्लाह की तरफ से दिलों को सख्त कर दिया जाता है, तो फिर आदमी इतनी जुरत करने लगता है, खुद बदलता नहीं अल्लाह ताला के दीन को बदलने लगता है। युहर्रिफूनल कलिम अम मवादी, अल्लाह ताला के जो कलाम है, अल्लाह ताला का जो बातें, यानी उस दौर में जो तौरात की जो आयतें थी उन तौरात की आयतों को बदल देते, इतने संगदिल अल्लाह ताला ने बता दिया। आगाज वादे को वफा न करना, अहदो पैमान को पूरा न करना यहां से हुआ, अंजाम इस पे हुआ कि इतने जरी हो गए कि जिस दीन की पाबंदी करनी थी खुद न बदल के उस दीन को बदलने वाले बन गए। आज हमारे समाज में भी इससे मिलती जुलती निशानी आपको कदम कदम पे मिलेगी। हाजिने गिरामी कदर, एक दो बातें और आपके सामने जरूरी है इस मौजू से मुताल्लिक, उनको भी रख लेता हूँ। ये तीन बड़ी बातें मैंने आपके सामने रखी। दीनों ईमान के एतबार से ये नुकसान होगा कि हमारा शुमार मुनाफिकीन में, अमली निफाक का शिकार लोगों में हो जाएगा। दुनिया के एतबार से नुकसान ये कि समाज जिन उसूलों पे चलता है उनमें से एक अहम उसूल पामाल होगा, फिर समाज में लोग एक दूसरे पे एतमाद करना छोड़ देंगे, अपने लिए मुश्किलात बढ़ाएंगे। और तीसरी तरफ अल्लाह की तरफ से लानत संगदिली का अजाब लोगों पे मुसल्लत कर दिया जाएगा। इतने बड़े सारे नुकसान झेल लेंगे, ये बात याद रखिए। उसके साथ एक दो बातें और ये भी याद रखिए, इस्लामी शरीयत हम और आपको ये बताती है कि जबान सिर्फ मुसलमान को दी हुई जबान ही नहीं, किसी काफिर गैर मुस्लिम को भी जबान दी है तो उसकी लाज रखनी पड़ेगी। हमें से बाज़ हज़रात ये गलत फहमी का शिकार है, वो क्या समझते हैं कि भाई ये जबान देना वगैरह मुसलमान के साथ है, काफिर है तो काफिर का ना कोई एहतराम है और ना काफिर को दी गई जबान का कोई एतबार है। याद रखो, इस्लामी शरीयत ये कहती है जंग अगर चल रही हो ना, जंग है ही धोखे का नाम, आप उसकी गफलत से फायदा उठाएं, आप उसको धोखे से मारे, वो आपको धोखे से मारे, जिस कौम के साथ बाकायदा मुस्लिम कौम की जंग हो, जिसको हरबी कहा जाता है, उनके साथ न जानो माल की जमानत है, न जबान, किसी चीज की जमानत हुआ नहीं। लेकिन अगर आप उनके साथ भी सुलह करते हैं, या ऐसे गैर मुस्लिम जो आप और वो मिलके रहते हैं, जैसे मुस्लिम हुकूमत में रहने वाले गैर मुस्लिम जिम्मी या हमारे अपने मुल्क की तरह दोनों मिलकर एक ही मुल्क में बराबर के दर्जे में रहना चाहते रहते हैं, ऐसे मुकाम पे एक काफिर के साथ भी अगर मुआमला करते हैं, फिर आपकी अपनी जबान का लिहाज आपको रखना चाहिए। सुनन तिर्मिजी की रिवायत है, हजरत मुआविया रजी अल्लाह तआला अन्हु का रोम के बादशाह के साथ मुआहदा था कि जंग हम इतने दिन तक जंग नहीं करेंगे। अब जब वो दिन करीब होने लगे, मान लीजिए कि इस महीने की 30 तारीख तक हम जंग नहीं करेंगे, एक तारीख तय हो गई। जैसे ही वो अय्याम खत्म होने के करीब आए, हजरत मुआविया रजी अल्लाह तआला अन्हु ने लश्कर को तैयार, पहले ही से तैयार होने के लिए कहा और तैयार होकर सरहद के करीब आ जाने का हुक्म दिया, ताकि जैसे ही वो मुद्दत खत्म हो फौरन दुश्मन पे हमला किया जाए और उसका नुकसान पहुंचाया जाए। जब ये हजरत मुआविया के हुक्म से तैयारियां हो रही थी, अल्लाह के नबी के एक और सहाबी अम्र इब्न अबस रजी अल्लाह तआला अन्हु, अम्र इब्न अबस रजी अल्लाह तआला अन्हु आए, कहने लगे वफा वला गदर, वादा निभाओ गद्दारी मत करो, वादा निभाओ गद्दारी मत करो, वादा निभाओ बेवफाई मत करो। ये बात लोगों ने सुनी, सहाबी रसूल है अम्र इब्न अबस हजरत मुआविया को बताई, हजरत मुआविया ने हजरत अम्र इब्न अबस को बुलाया, क्या बात है, आप क्या कहना चाहते हैं? कहा मसला ये है कि आपने रोम के बादशाह के साथ मुआहदा किया है और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की यह हदीस है कि अगर तुम्हारे और किसी गैर के दरमियान मुआहदा है तो फिर ना कोई गांठी डाल सकते हो, ना कोई मौजूद गांठी को खोल सकते हो, यहां तक कि वो मुद्दत पूरी तरह खत्म हो जाए। हजरत अम्र इब्न अबस ने यह हदीस सुनाकर जो बात कहनी चाहिए वो क्या मालूम है?
कहा मुआहदे की रूह से जब तक वो मुद्दत खत्म हो जा नहीं हो जाती हमला करना ही मना नहीं है, आपका इस तरह दुश्मन के लिए पहले से तैयार हो जाना भी वादा खिलाफी में हो सकता है, आप ऐसा नहीं कर सकते। आप देखो सुनन तिर्मिजी की रिवायत है, अमर इब्ने अबसा रदियल्लाहु तआला अन्हु की ये बात हजरत मुआविया ने सुनी तो मुआविया रदियल्लाहु तआला अन्हु ने सारे लश्कर को हिदायत दी कि अब कोई हरकत नहीं होगी, सारी तैयारी रोक दो, हम जब तक मुद्दत पूरी नहीं होगी कोई हरकत अपनी तरफ से नहीं करेंगे। इस्लाम ये सिखाता है हम और आपको, जबान हमारी है, सामने वाला गैर मुस्लिम है, सामने वाला जो भी हो, मैं सामने वाले को देखकर अपने मामलात नहीं तय करता, मेरी जबान है, सामने वाले की जबान नहीं है कि वो जबान तय करे कि मेरी जबान कैसी होगी। सुभान अल्लाह, ये गैर मुस्लिम काफिर के साथ भी अगर मुआहदा करते हो, इकरार करते हो, जबान देते हो, फिर उसका लिहाज रखो अल्लाह के बंदो। यकीन करो आज हमारे और आपकी सिर्फ एक जबान सही हो जाए, और जबान के मैंने कहा ना बहुत आफत है, लेकिन सिर्फ एक मसले की आज बात कर रहा हूं कि अगर दी हुई जबान की लाज रखना, बात दी है बात नहीं जाएगी, चाहे कुछ हो जाए हम उसकी पाबंदी करेंगे, यकीन माने हम चलती फिरती इस्लाम की तबलीग हो जाएंगे गैर मुस्लिम। कितने गैर मुस्लिम हमारी जबान से बदजन होकर इस्लाम से बदजन होते हैं, और यही अगर हमारे मामलात हमारी जबान के लाज रखना हमें आ जाए, इसी के नतीजे में अल्लाह तबारक व तआला कितने गैर मुस्लिमों को मुतासिर कर सकता है, वो इस इस्लाम की खूबी और अच्छाई से मुतासिर हो सकते हैं अल्लाह के बंदो। और दूसरी एक बात ये भी याद रखो, जबान आपने दी है और आप अगर ना निभा सके, अल्लाह ना करे आपका इंतकाल हो गया, या मान लीजिए हमारे वालिदे मोहतरम, आपके वालिदे मोहतरम ने, आपके दादा ने जबान दी, बाप का इंतकाल हो जाता, बाप ने माल छोड़ा है और बच्चों के पास हकदार आके हक पूछता है तो बच्चे क्या कहते हैं पता है, और हद होती है अल्लाह के बंदो, अल्लाह के बंदो हद होती है बेहिसी की भी, आदमी ये कहता है जिसको दिया है उसी के पास जाके ले, तुम्हारे वालिद ने वादा किया था ये देखो, जिन्होंने वादा किया था उन्हीं से जाकर ले। इस्लामी शरीयत कहती ये भी नहीं, अगर आपको पता है कि आपके वालिद ने जबान दी थी और जबान देने की वजह से उस सामने वाले का उनके माल में हक बन गया था, बाप के इंतकाल के बाद पहले वो उसका हक दिया जाएगा, बचा हुआ माल आपस में बटेगा, वरासत उन तमाम वादों को वफा करने के बाद है। आपके वालिद ने जो जबान दे दी उसका लिहाज रखना चाहिए आपको। मालूम है आपको प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत जाबिर रदियल्लाहु तआला अन्हु से एक बात कही, हजरत जाबिर एक ऐसे सहाबी थे इनके वालिद अब्दुल्ला शहीद कर दिए गए जंगे उहुद में, इनकी बहुत सारी बहनें थी, हजरत जाबिर रदियल्लाहु तआला अन्हु पे वालिद की तरफ से बहुत सारा कर्जा सर पे चढ़ गया था, हजरत जाबिर के अल्लाह के नबी वक्तन फवक्तन मुख्तलिफ हवालों से मदद कर दिया करते थे। ऐसे ही एक मौके पर अल्लाह के नबी ने कहा बहरैन से माल आने वाला है, माल गनीमत, बहरैन से माल आने वाला है, जब तुम सुनो कि बहरैन से माल आया है तो आओ मैं तुम्हें पैसा दूंगा। अल्लाह का करना यह हुआ, बहरैन का माल आने से पहले पहले प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इंतकाल कर गए। अब उसके बाद हजरत अबू बकर की खिलाफत का आगाज हुआ तो हजरत अबू बकर की खिलाफत में बहरैन से माल आया, हजरत जाबिर आए और आकर हजरत अबू बकर से कहा कि अबू बकर अल्लाह के नबी ने मुझसे कहा था कि अगर बहरैन से माल आए तो मेरे पास आना मैं तुम्हें माल दूंगा। हजरत अबू बकर सिद्दीक ने कहा अगर अल्लाह के नबी ने कहा है अब मैं अल्लाह के नबी का खलीफा, मैं उनका नायब हूं ना, अल्लाह के नबी के बाद मैं जिम्मेदार हूं ना, लो मैं तुम्हें देता हूं, जितना वादा अल्लाह के नबी ने किया था वो दिया। हजरत जाबिर से कहा और लेना चाहो तो और भी ले लो, और भी ले लो। हजरत जाबिर कहते हैं यहां तक कि मैंने गिन के देखा वो 500 दिरहम या 500 दीनार थे। अल्लाह के नबी ने जो वादा किया था हजरत अबू बकर ने उनके जानशीन के तौर पर अल्लाह के नबी के बाद उनके मुकाम पर मुसलमानों के मामलात के जिम्मेदार होने की हैसियत से निभाया हजरत अबू बकर सिद्दीक ने। ये मसला मुझको और आपको बताता है कि वादे अगर किए जाएं जबान का लिहाज रखा करो, जबान की लाज रखा करो अल्लाह के बंदो। ये मोमिन की जबान है, ये मुसलमान की जबान है। और एक बात हमेशा याद रखो, इस सारे मसले में फसाद की जड़ कहां है पता है आपको? एक बुनियादी गलती हम और आप करते हैं, वो गलती ये है वादा करने जबान देने से पहले ये नहीं देखते कि हम इसको पूरा भी कर सकते हैं कि नहीं कर सकते। मैं पैसा आपसे ले रहा हूं, कह रहा हूं आपको अगले हफ्ते लौटा दूं, हालांकि मुझे पता है अगले हफ्ते आपको लौटाने का मेरे पास कोई जरिया नहीं, लेकिन वादा कर रहा हूं। क्यों? नियत पहले से यह है कोशिश करूंगा, हो गया तो ठीक, नहीं होगा तो नहीं दूंगा।
زبان کی ویلیو نہیں آدمی کے پاس، زبان کی قدر و قیمت نہیں۔ یاد رکھو اللہ کے بندو، وعدہ کرنے سے پہلے اپنی استطاعت اور اپنی طاقت دیکھو، جو کر سکتے ہو اسی کا وعدہ کرو، اور جب ایک مرتبہ وعدہ کر لو، ایک مرتبہ زبان دے دو، تو پھر اس کا پورا پورا لحاظ رکھو، پابندی کرو، یہ تمہارے ایمان والا ہونے کی علامت۔ والموفون بعہدہم اذا عاہدوا، اور اللہ نے کہا واوفوا بالعہد، وَأَوْفُوا بِالْعَهْدِ إِنَّ الْعَهْدَ كَانَ مَسْئُولًا، لوگو اپنے وعدے پورا کیا کرو، اپنے معاہدوں کو پورا کیا کرو، اس لیے کہ روز قیامت ان وعدوں کے بارے میں بھی خصوصی طور پہ تم سے پوچھا جانے والا۔ تم نے زبان دی تھی، اس زبان کے لاج رکھنے کے لیے تم نے کتنا زور لگایا، یہ قیامت کے دن اللہ تبارک و تعالیٰ پوچھے گا۔ یاد رکھو اللہ کے بندوں، اسلامی شریعت ہم اور آپ کو سکھاتی ہے کہ یہ جو تعلیمات اسلامی شریعت کی ہیں، ان تعلیمات سے آدمی کی دنیا سدھرتی ہے، سنورتی ہے، ان تعلیمات کی پابندی سے آدمی کی آخرت سنورتی ہے۔ آج کے اس خطبہ جمعہ میں ایک تعلیم میں نے آپ کے سامنے ذکر کی، آپ دیکھیے، آپ اگر کرنے پہ آئیں گے نا، اپنی زبان کے لاج رکھنے پہ، میں پہلے ہی سے بتا دوں، ہم اس قدر وعدہ خلافیوں کے عادی ہو گئے ہیں، بہت مشکل لگے گا اپنی زبان کے لاج رکھنا، اب لوگوں کے لیے لگے گا بڑا مجاہدہ کرنا، اس لیے کہ عادی اتنے ہو گئے ہیں کہ ہم کتنے وعدے کرتے ہیں مکر جاتے ہیں، احساس ہی نہیں۔ اب اگر آپ عہد کریں گے، اور کرنا پڑے گا کہ آپ کے سامنے یہ اللہ تعالیٰ کا حکم ہے، اور آپ طے کریں گے، تو کیا ہوگا، آپ کو مجاہدہ کرنا پڑے گا، آپ کو قربانیاں دینی پڑیں گی، آپ کو بہت ساری تکلیف کر اٹھانی پڑے گی، بلکہ کئی مرتبہ تو آج کے بعد آپ زبان دینے سے کترائیں گے کہ بھائی میں پورا نہیں کر سکتا، وعدہ کیوں کروں اگر میں پورا نہیں کر سکتا۔ آدمی اس چیز کو سوچ کر بڑا مجاہدہ کرے گا، لیکن اس جہاد کا سامنا کرو، اس مجاہدے کو اپنی زندگی میں لاؤ، تو پھر اپنی زندگی میں اتنی برکت دیکھو گے، اتنا خیر دیکھو گے، اللہ کی اتنی رحمتیں دیکھو گے، سماج کے اندر اتنا خیر دیکھو گے، لوگوں کے اندر اپنے لیے عزت و احترام اتنا دیکھو گے، اتنے فائدے دنیا کے دیکھ لو گے کہ آخرت کے فائدے سے پہلے دنیا ہی بتا دے گی کہ وعدہ نبھانے میں اصل فائدہ ہے، وعدہ خلافی کرنے میں انسان کا فائدہ نہیں۔ انہی باتوں پر میں اپنی بات کو ختم کرتے ہوئے اللہ تبارک و تعالیٰ سے یہ دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ سبھی حضرات اور خواتین کو اپنی زبان کی لاج رکھنے والا مسلمان بنائے، وعدے کر کے وعدے نبھانے والا مسلمان بنائے، عہد و پیمان کا پاس و لحاظ کرنے والا بنائے، اللہ تعالیٰ کے احکام کو بجا لانے والا مسلمان بنائے، آمین۔ حضرات گرامی قدر، آپ حضرات سے ایک بات کی گزارش خصوصی طور پر خطبہ جمعہ کی مناسبت سے کرنا چاہتا ہوں۔ آپ جس مسجد میں ہیں، آپ جانتے ہیں بڑے زمانے سے یہاں مسجد کو قائم کرنے، مسجد کی تعمیر، مسجد کی توسیع کے لیے بڑی محنتیں ہو رہی ہیں، آپ سبھی حضرات جانتے ہیں، آپ ہی کی مسجد، آپ ہی یہاں پڑھتے ہیں، ابھی بھی آپ دیکھ رہے ہیں کہ اس کی تعمیرات کا بہت سارا کام باقی ہے، یقیناً آپ ہی لوگوں کے تعاون سے اللہ کے فضل و کرم کے بعد یہاں تک کا کام پہنچا، لیکن ظاہر بات ہے آئندہ کام بھی آپ ہی کے تعاون سے چلنا چاہیے۔ صرف ایک بات کہنا چاہتا ہوں، ہمارے اور آپ کے روز مرہ کی ضروریات ہیں، روز کا کھانا، روز کے کپڑے، روز کا کرایہ، روز کا مکان، ایک دن کھانے کے بعد دوسرے دن ہم نہیں سوچتے کہ کل کھا لیا، آج نیا کپڑا پہن کر نہیں سوچتے کہ کل نیا کپڑا نہیں پہنیں گے۔ جب زندگی کی ضروریات بار بار پوری کرتے ہیں، تو مسجد کا تعاون بھی زندگی میں ایک بار کر کے آپ سوچیں میں نے میرا حق دے دیا، تو یہ کوئی انصاف کی بات نہیں۔ اللہ نے جتنا آپ کو دیا ہے بار بار دے سکتے ہیں، میں آنا دے سکتے ہیں، دیتے رہیے تاکہ اللہ تعالیٰ کہ اس گھر کی تعمیر کا کام مکمل ہو سکے، اور اللہ تبارک و تعالی اس گھر کو اور زیادہ آباد کر سکے، اور یہاں سے توحید و سنت کا پیغام، کتاب و سنت کی تعلیمات ہر گھر تک پہنچے، ہر در تک پہنچے، ہر انسان کے دل پہ دستک دے سکے۔ اللہ تعالی آپ لوگوں کے دیے ہوئے مال کو قبول فرمائے، اور باقی مال میں اللہ تعالی خیر و برکت عطا فرمائے، اور یہاں جن لوگوں نے بھی پیسہ لگایا ہے اس مال کو اللہ تعالی ان کے اور ان کے والدین اور ان کے اولاد کے لیے آخرت میں ذخیرہ آخرت بنا دے، اور ان کی اپنی نجات کا ذریعہ اللہ تبارک و تعالی بنا دے، آمین۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔